अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, मिनाज कार एसी एंड EFI ऑटो इलेक्ट्रीशियन। आज हम रिव्यू दे रहे हैं। गाड़ी हमारे पास आई है मीरा और इसका भी एसी का काम है और इंशाल्लाह हम आज इस गाड़ी का एसी ओके करेंगे। भाई ने गाड़ी ख़रीदी है और ये हमारे पास आए एसी चेक करवाने के लिए। इसमें गैस नहीं थी और इसका जो एसी वाला बेल्ट है वो भी नहीं था। ठीक है, बेल्ट हमने चेंज कर दिया, नया बेल्ट लगा दिया बैंडो का। और इसका जो कंप्रेसर वो बिल्कुल खुशक हुआ था। इसमें हमने पहले ऑयल डाला है, ऑयल डाल के इसकी अच्छी तरह फ्लशिंग की है, सफाई की है, ये देख सकते हैं नीचे। और इसका डिस्चार्ज लाइन से इसको ऑयल सारा निकाला है, निकाल के साफ़ ऑयल इसमें डाल दिया। और अभी इसकी हम जो जनरल सफाई करेंगे जिसमें सर्विस होती है। इसमें जो रेडिएटर है, इसका रेडिएटर की जो जितनी भी जाली है ये बंद हुई हुई है, मट्टी से भरी हुई है। इसको हम क्लियर करेंगे इंशाल्लाह। और जो कंडेंसर है, कंडेंसर भी इसमें अल्ट्रेशन होकर लगा हुआ है। कंडेंसर भी हम इसको जो है ना सफाई वगैरह करेंगे। और इसको हमने फ्लशिंग की है। इसका जो ये फ़िल्टर होता है, फ़िल्टर हम ये चेंज कर यही वाला लगाएंगे। तो कस्टमर कह रहे हैं कि यार इसी को ओके कर दें। तो अभी हम इंशाल्लाह इसका जो कंडेंसर है इसकी कंडीशन बाहर से तो ठीक है, चलने वाला गुजारा लायक है। तो बस इसका फ़िल्टर हमने साफ चेंज किया और इसके अंदर से जो है ना अच्छी तरह CTC डाल के, केमिकल डाल के इसको सफाई की है। तो जिस भी बाइक अपनी गाड़ी का कोई भी काम करवाना हो वो हमसे डायरेक्ट रब्ता कर सकता है। मेरी जो वर्कशॉप है वो रेंज रोड के ऊपर है, जामे ममदी मस्जिद के पास है। और जो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 0334800397 मेरा व्हाट्सएप नंबर है। किसी भी बाइक अपनी गाड़ी का कोई भी काम करवाना हो, AC से रिलेटेड, हीटर का, इलेक्ट्रीशियन का, EFI गाड़ियों का तमाम तर काम किया जाता है, तसल्ली बख्श काम किया जाता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।